दोस्तों, अगर किसी को नज़ला ज़ुकाम हो जाए और उसकी वजह से आँखों से पानी आए, छींकें आए, छींक आने के बाद में आँखों से बहुत ज़्यादा पानी आता हो, तो ऐसी कंडीशन में अगर आप होम्योपैथिक की बोरेक्स 30 पावर की दवा को इस्तेमाल करते हैं, तो इससे नज़ला ज़ुकाम भी ठीक हो जाता है और आँखों से जो पानी आ रहा है, वो भी ठीक हो जाता है। इस ड्रॉप को आधे कप पानी में 10 से 15 बूंद डालकर सुबह और शाम 2 टाइम इस्तेमाल करें।